घने जंगल में एक चतुर बंदर और एक चालाक लोमड़ी रहती थीं। एक दिन उन्हें रास्ते में एक बड़ा सा मीठा फल मिला। लोमड़ी उसे अकेले खाना चाहती थी, लेकिन बंदर बोला, चलो इसे बराबर बांट लेते हैं। लोमड़ी ने पहले धोखा देने की कोशिश की, पर बंदर ने शांति से समझाया कि दोस्ती सबसे बड़ी चीज है। लोमड़ी को अपनी गलती का एहसास हुआ। दोनों ने फल बराबर बांटा और अच्छे दोस्त बनकर हंसते खेलते जंगल लौट गए।